देखने में ये आ रहा है कि अरविंद केजरीवाल जी के जो खांसी वाला रोग है वो फिर से बढ़ रहा है। और जैसे जैसे अरविंद केजरीवाल जी की खांसी बढ़ती है, भाजपा के लिए वो फांसी बन जाती है। आप लोगों ने देखा ही कैसे 2015 और 2020 में किए हैं, और इस बार 2024 में इंडिया अलायंस के साथ हैं। और खांसी कहीं ये फांसी ना बन जाए भाजपा के लिए, इसलिए इनको रोकना पड़ेगा खांसी को। हाँ, और उधर राहुल गांधी बढ़ई बन गए कल। अब माने तुम लोग क्या चाह रहे हो कि मोदी चाचा 75 साल के उम्र में फिर से जो बढ़ई बने? मतलब हद हो गई यार। मतलब राहुल गांधी कम से कम कुछ तो साधारण सा टास्क दिया करिए भाई। हाँ, कैसे आम खाते हैं, कैसे अंगूर खाते हैं, ये सब वाला टास्क दीजिए। आप फट से बढ़ई बन जाते हैं, कभी कुली वाला बैग उठा लेते हैं। अरे झाड़ू वाला दीजिए, झाड़ू वाला टास्क दीजिए। बात समझा करिए आप लोग।